हाय, वेलकम टू एपिसोड 5 ऑफ द डिशवॉशर सीरीज। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट द डिशवॉशर रिजल्ट्स। इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी वो गंदे बर्तन जो हमने इस प्लेलिस्ट की एपिसोड 3 में लोड किए थे, वो कितने साफ होके निकले हैं डिशवॉशर से, कितने गंदे रह गए हैं और कौन कौन से ऐसे बर्तन हैं जो बिल्कुल साफ नहीं हुए हैं। सो लेट्स क्विकली स्टार्ट। क्विक रिविजन के लिए उस वीडियो में हमने डाले थे बहुत सारे गंदे प्लेट्स, दाल लगी हुई कुकर, चाय के बर्तन, दूध की मलाई लगी हुई बर्तन, मिक्सी जार्स, चाय कप्स, मिल्क पॉट्स, डर्टी कुकर लिड्स, घी के बर्तन और बहुत सारे माइक्रोवेवेबल टिफिन एंड छोटे छोटे बर्तन। ये सारे बर्तनों को मैंने डाल करके मशीन ऑन कर दिया था। अब चलिए देखते हैं कि इसकी रिजल्ट्स कैसी आई है। बर्तन साफ हुए हैं, नहीं हुए हैं तो कितने हुए हैं और क्या हम इसे डायरेक्ट यूज कर सकते हैं कि इसे धोना पड़ेगा। लेट्स स्टार्ट। So guys, we are back. हमारी वॉशिंग साइकिल ख़त्म हो गई है। मैंने रात भर ऐसी मशीन छोड़ दी थी। अब सुबह का टाइम है। अब मैं इस मशीन को खोल करके देखूंगी कि मशीन में जो हमने बर्तन डाले थे वो कैसे धुले हैं। तो अब हम मशीन खोलते हैं। ये एक करके प्लेट निकाल के दिखाती हूँ। तो आपकी देखो प्लेट में कोई निशान दाग नहीं है। आपको मैं वो दूध के बर्तन दिखाती हूँ जो मैंने डाले थे कल। तो ये दूध के बर्तन, ये देखो अब ये दूध के बर्तन थे जिसमें दूध की मलाई लगी थी पूरी, तो वो ऐसे निकल गई है, आराम से साफ़ हो गई है। ये जो आपकी बड़ी टोपियाँ थी ये भी आप देखो साफ़ हो गए हैं, क्लीन है ये भी। ये वो टिफ़िन, ये ओट्स वाली जिसमें मैंने ओट्स बनाई थी, यहाँ पे हल्की सी ओट्स लगी हुई थी, वो भी आप देखो साफ़ हो गई है। मैं आपको एक दो प्लेट्स निकाल के दिखाती हूँ। ये देखो ये वाली प्लेट देखो अब थोड़ी गंदी रह गई है। मैंने इसके आगे एक छोटी प्लेट रखी थी और छोटी प्लेट इस पे आकर के चिपक गई थी। देखो ये चिपके हुए निशान से ये प्लेट इतनी पार्ट में नहीं धुली है। तो अगर कभी भी आप एक्स्ट्रा थोड़ा ज़्यादा भर दे रहे हो तो ऐसे इक्का दुक्का बर्तन निकल सकते हैं आपके जो पूरी तरह से क्लीन ना हो। तो इसको मुझे थोड़ा हाथ से फिर वॉश करके अब क्लीन करके रखनी पड़ेगी। अंदर भी देखो कुकर में पूरे निशान लगे हुए थे दाल के। ये सबसे अच्छी बात इस मशीन की ये अंदर अंदर तक जहाँ पे आपकी मेड भी साफ़ नहीं करती ना, वहाँ पे भी हीट से और डिटर्जेंट से बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। ये देखो ये आपकी है मिक्सी ग्राइंडर जो कल पूरी की पूरी गंदी थी, यहाँ पे दाल वाल लगे हुए थे। ये अब एकदम अच्छे से पूरा साफ़ हो गया है। अंदर तक इसमें ब्लेड भी घुमाओगे तो नीचे भी आपके अंदर जहाँ पे फंस जाते हैं खाना और साफ़ नहीं होता, ये भी साफ़ हो गई है। ये आपकी वो घी की बर्तन थी, ये भी देखो आप, ये क्लीन हो गई है। हल्की हल्की यहाँ पे पानी के निशान है, वो घी के निशान नहीं है। ये अगर आप देखोगे ये भी आप साफ़ हो गई है आपकी। अब मैं आपको वो कप दिखाती हूँ जिसमें पूरी चाय की निशान थी। ये बहुत गंदी थी ये बर्तन। ये पूरी चाय की मलाई लगी हुई थी, चाय के पूरे ब्राउन निशान थे। देखो आप एकदम क्लीन हो गए अभी। ये जो आपकी मिक्सर ग्राइंडर की ये थी जिसमें यहाँ पे पूरे दाल लगे हुए थे, गाढ़े से दाल या सब्ज़ी की पेस्ट लगी हुई थी। ये भी देखो ये भी बढ़िया एकदम साफ़ हो गए हम। वैसे ही ये सारे भी को एकदम चमकते हुए बर्तन निकले हैं ये सारे। ये चाय का जो कप था हमारा ये भी अच्छे से क्लीन हो गया है। ये सारे छलनी जो चाय के उसमें थे, चाय की चाय पत्तियाँ लग गई थी, आप अगर देखोगे तो सारी चाय पत्ती भी अच्छे से क्लीन हो गई है। अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो कुकर की जो ढक्कन थी इसमें यहाँ पे पूरी दाल लगी थी, अंदर अंदर तक लगी थी। तो ये जनरली हम मेड को देते हैं तो ये क्लीन नहीं होती है क्योंकि वो अंदर तक पूरा हाथ नहीं डाल पाते, बट इसमें हीट से आप देखो ये एकदम बढ़िया साफ़ हो गई है। कभी कभी इसमें थोड़ी थोड़ी लगी रह जाती है तो आपको ऐसा हाथ से धोनी पड़ेगी, वरना ज़्यादातर ये मशीन एकदम अच्छे से क्लीन कर देता है। ये सब भी आपकी चाय की बर्तन आप देखो एकदम अच्छी क्लीन हो गई है। मैं आपको ये दिखाती हूँ। ये देखो ये आपकी स्पून, ये एकदम क्लीन करके रिंजेट से थोड़ी चमक भी आ जाती है बर्तनों में और ये एकदम ड्राई करके निकालता है। तो आपको इसको बर्तनों को पोंछने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप बस डायरेक्टली निकाल करके इसको अपनी जगह पे रख सकते हो। टिफ़िन्स भी क्लीन है। ये भी आपकी आप देखोगे ये इसमें भी पूरी दाल लगी हुई थी, दाल की ढक्कन कुकर की लिड है, ये भी एकदम अच्छे से क्लीन हो गई है। तो या आई थिंक मैंने आपको बता दिया कि क्या क्या क्लीन हो जाती है, नहीं हो जाती है। इक्का दुक्का बर्तन जो क्लीन नहीं हुए वो मैंने आपको दिखा दिया। एक और प्लेट मुझे दिखी थी जो क्लीन नहीं थी,
अब देखो आप यहाँ पे आओ एक बार, देखो आप, ये देखो, ये जब मैं रखी हूँ तो ये प्लेट दोनों ऐसे चिपक गए हैं रखते टाइम। अगर ऐसे प्लेट रखेंगे हम तो प्लेट गंदी रह सकती है। अगर हम इसको निकालेंगे तो देखो आप, यहाँ पे ये निशान रह गई है, ये देखो ये एकदम कड़ी निशान है। जो मैंने ऐसे की तो ये ऐसे छूट गई। ऐसी निशान जो एकदम गाढ़ी निशान है, जो पानी से नहीं जाएगी, वो रह जाएगी। इस प्लेट के ये प्लेट इसके ऊपर ऐसे रखी हुई थी, इसलिए अब देखो ये प्लेट गंदी रह गई है। ये प्लेट यहाँ से अगर आपको दिख रही हो कैमरा में, तो ये देखो यहाँ पे निशान है इस प्लेट पे। ये प्लेट ठीक से साफ़ नहीं हुई है। और ये क्यों नहीं हुई है? क्योंकि इस प्लेट के ऊपर ये प्लेट ऐसे करके चिपक करके रह गई थी, तो इस वजह से इस प्लेट पे पानी नहीं गई है। तो ऐसे अगर थोड़ा ज़्यादा चिपक जाए बर्तन या ठीक से सजाया ना जाए तो ऐसी दिक्कतें आ सकती है। तो बस अब मैं ये सारे बर्तन निकाल के फटाफट अपनी जगह पे रख दूंगी। तो बस मैं ऐसे ही अपने सारे बर्तन धीरे धीरे सजा लूँगी जगह पे। अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो इस डिश वॉशर के बारे में, और कुछ जानना हो, स्पेसिफिक क्वेश्चंस हो, कौन सी रिंजेट, कौन सी आपकी डिटर्जेंट, किसके साथ कौन सी बेटर आती है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं पूरी ट्राई करूँगी कि मैं उस पर एक और वीडियो बनाऊँ और आपकी हेल्प करूँ। तब तक के लिए आप मेरी बाकी वीडियोज़ भी देख सकते हो। बाय बाय।